हेलो दोस्तों, आज मैं आप लोगों को एक तोते की कहानी सुनाने वाली हूँ जिसको मेरी बाजी ने भगा दिया। एक दफ़ा हम लोग अपने फार्म हाउस में मतलब घरों में थे, तो वहाँ पर तोता अपने पिंजरे में था और मेरी बाजी को केला खाना बहुत पसंद था। तो फिर उन्होंने ऐसा किया कि उन्होंने खुद की जगह तोते को केला खिला दिया। उसके बाद मेरी बाजी ने मेरी अम्मा को बताया और फिर अम्मा ने जब आकर देखा तो फिर तोता गायब था। मैं आज तो 50 साल की हो गई हूँ, लेकिन अब तक मुझे वो तोता नहीं मिला।